दोस्तों ये आ गया हमारा कैबिनेट। इसको ओपन करते हैं। ये हमारा DAWG का बहुत ही प्यारा कैबिनेट है जिसमें 10 पेन साथ में आते हैं और इसके साथ लिक्विड कूलर भी आता है, तो हमको लिक्विड कूलर लेने की अलग से जरूरत नहीं है। तो ये हमारा कैबिनेट, और बाहर निकालने का तरीका यही रखना, लेटाते हुए इसको बाहर निकालना। ये हमारा कैबिनेट बाहर आ चुका है। इसको करते हैं बहुत ही हेवी कैबिनेट है तो गाइस और ये कैबिनेट के साथ डॉक्यूमेंटेशन। थैंक यू DAWG से। ये हमारा गाइस कैबिनेट है। ये कुछ ऐसा दिखता है फ्रंट से, और ये साइड का है। ये कैबिनेट को अपन ओपन करते हैं। इसमें लॉक सिस्टम है, तो ये इस टाइप से बाहर आ जाएगा। और ध्यान रखना गाइस, ये टेम्पर ग्लास आपको बहुत संभाल कर रखना है, क्योंकि ये इसको कुछ हुआ तो कैबिनेट पूरा खत्म हो गया। दोस्तों आपको इसमें फिट मदरबोर्ड को फिट करने के लिए इस कैबिनेट को पूरा ओपन करना पड़ेगा। इसमें पीछे स्क्रू दिया हुआ है। ये ऊपर से फ्रंट पैनल बाहर आ गया है गाइस। ये इसका बैक पैनल, इसको पावर कर दिया अपन ने। कैबिनेट की एक्सेसरी बाहर निकालते हुए इसमें बहुत सारी एक्सेसरीज है जो बाद में देखते हैं। ये हम लिक्विड कूलर को बाहर निकालते हुए से बाहर निकाल लेते हैं। अब इसमें रैम लगाते हैं। इसमें प्राइमरी स्लॉट में रैम लगाते हैं। इसको सबसे पहले पीछे दोनों तरफ लॉक ओपन करते हैं। ये लॉक ओपन किया और कुछ नहीं करना गाइस, सिंपली इसमें फिट करना है। सिर्फ आपको इसमें लॉक मैच करना है और ये फिट होते ही ऊपर जोड़ देना है, जो कट की आवाज आएगी। ये लॉक हो चुकी है गाइस पूरी तरीके से। अब इसकी सारी पन्नी हटाते हैं। ये यहाँ पे हमारी NVMe लगेगी, यहाँ पे NVMe लगेगी, जो अभी अपने पास है नहीं बजट के लिए। बजट के चक्कर में हमारे पास NVMe भी है नहीं, तो अभी हम नॉर्मल SSD से यूज करेंगे, NVMe नहीं लगाएंगे। और अब इसको कैबिनेट के अंदर फिक्स करते हैं। अब मदरबोर्ड को कैबिनेट के अंदर फिट करते हैं। ये मदरबोर्ड हमारा कैबिनेट में फिक्स हो गया है।
सिर्फ अपने को जितने भी ये स्क्रू है ये मैच करने हैं और कुछ नहीं करना, और ये हमारा मदरबोर्ड फिक्स हो गया। अब देखते हैं इसमें कैबिनेट के साथ साथ क्या एक्सेसरी मिलेगी। सबसे पहले स्ट्रिप और ये कुछ स्क्रू है, इसमें स्क्रू, स्प्रिंग और बहुत सारे अदर आइटम है। ये साथ में स्क्रू दिए हैं। हम एसएमपीएस को लगाएंगे। सबसे पहले इसमें पावर कनेक्शन कर लेंगे। ये 1300 वाट का है। सबसे पहले हम 24 पिन वाली केबल लगाएंगे। ये वाली केबल, ये वाली पिन अपने मदरबोर्ड में लगेगी, ये वाली पिन अपने पावर सप्लाई पर लगेगी। दोस्तों ये हमने सब लगा दी है, ये हमारा पूरा केबल लग चुका है, ये देख सकते हो आप। ये पिन निकाल देते हैं। पावर केबल लगाएंगे जो हमारी 24 पिन के लिए। ये हमने दोनों सीक्यू केबल लगा दी गई है यहाँ पे, जो पावर सप्लाई से निकल रही थी, और यहाँ पे 24 पिन की ये केबल भी लगा दी है। ये हमने मॉनिटर की USB 3.0 की केबल मदरबोर्ड में कनेक्ट कर दी है। फ्रंट पैनल की ऑडियो केबल हमने कनेक्ट कर दी है।
देख सकते हो गाइस, हमने पीसी को बिल्ड कर दिया है। हमारे सारे वायर मैनेजमेंट हो गए हैं, वायर हमने सब कनेक्ट कर दिए हैं। अब हमारी ग्राफिक्स कार्ड को लगाने की बारी है, तो इसको हम ओपन करते हैं। आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोनों चैनल पे जाइएगा। एक हमारा मिनी गेमर्स करके चैनल है जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, और एक हमारा ऑफिशियल वर्क का चैनल है जो फोटोग्राफी एंड एडिटिंग के लिए हम उसको यूज करते हैं। तो आप दोनों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको दोनों चैनल की लिंक और इसमें मिल जाएगी। और गाइस, ये है फ्यूचर प्रूफ पीसी, क्योंकि इस पे GTA 6 भी अपन खेल सकते हैं। ये हमारा ये ग्राफिक्स कार्ड ओपन हो गया है। जोटेक का गेमिंग ग्राफिक्स कार्ड है। अब इसको ओपन करते हैं, अंदर से कैसा है आपको दिखाते हैं। सबसे पहले खोलते ही इसमें कुछ ये मिला है, देख सकते हो। ओपन करते हैं, क्या है इसमें। इसमें डॉक्यूमेंटेशन है। अभी रखते हैं इसको साइड में और अपन ग्राफिक्स कार्ड को ओपन करते हैं। इसकी पैकेजिंग बहुत प्यारी आती है। ये हमारा ग्राफिक्स कार्ड जो आज के वैल्यू के हिसाब से बहुत ज्यादा महंगा हो गया है देखा जाए तो। ये हमारी केबल आई है ग्राफिक्स कार्ड के साथ। ये हमारा ग्राफिक्स कार्ड, और इसके अंदर कुछ नहीं मिलता है। इसको रखते हैं अपन साइड में। दोस्तों, ये देख सकते हो हमारा ग्राफिक्स कार्ड जोटेक का 12 GB रैम वाला ग्राफिक्स कार्ड। ये कुछ इस टाइप से लगेगा। अब इसमें सेटिंग समझ लेते हैं कि कितने क्लिपें निकालनी पड़ेगी बार। 2 क्लिप बाहर निकालते हैं। ध्यान रहे, इसको नीचे नहीं रखना। किसी भी आइटम को बिना मेटल पहनते हुए आपको ये काम करना है। अपन ग्राफिक्स कार्ड लगाने के लिए खोल रहे हैं। ऊपर के एक को छोड़कर नीचे के दोनों क्लिपें अपन खोल रहे हैं। मैं इस क्लिप को खोलकर यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड लगाएंगे। ये लग जाने के बाद आपको दिखाएंगे कि ये कैसा लगा। ये हमने ये क्लिप ओपन कर दी है। अब ग्राफिक्स कार्ड खोल देते हैं। और मैंने दोस्तों इनकी सारी पन्नी निकाल दी। और ये हम इसके कवर को हटा रहे हैं। और ये हम PSI स्लॉट में लगा रहे हैं ग्राफिक्स कार्ड को, जो बिल्कुल आसानी से प्लग इन प्ले हो। ये कुछ इस टाइप से अटक जाएगा था। अब इसको लॉक कर देते हैं। जो स्क्रू निकाले थे उन्हीं स्क्रू के साथ इसको लॉक कर देते हैं। दोस्तों, देख सकते हो आप, हमारा सिस्टम बनकर पूरा रेडी हो गया है।
अब आप देख सकते हो ये कैसा दिख रहा है पूरा कंप्लीट। दोस्तों ये है हमारा सिस्टम, 10 पंखों के साथ में है। ये 24 पिन का कनेक्शन इस तरफ से किया। CPU पिन है, PSU वाली और टाइप C वाली पिन है जो हमारे कैबिनेट में। ये AIO साथ में लगा हुआ है और ये देख सकते हो नीचे का फैन। ये RTX हमारा, इसमें हमने हार्ड डिस्क लगाई है 4 TB की। ये हमारा वायर मैनेजमेंट, यहाँ पर SSD लगाई है। NVMe की बहुत प्राइस बढ़ गई थी इसलिए नॉर्मल SSD लगा दी है जो मेरे पास उपलब्ध थी। ये हमारा वायर मैनेजमेंट है, ज़्यादा अच्छा नहीं है लेकिन ठीक ठाक है। और ये हमारा हब जहाँ सभी पेन कंट्रोल होंगे यहाँ से। अब ये हमारा कंप्लीट हो गया है, अब इसको फटाफट पैक कर देते हैं। इस पार्ट में हमने पीसी के सारे पावर केबल्स और वायरिंग डिटेल में समझाई है। पार्ट 3 में हम बायोस सेटअप और फर्स्ट बूट कंप्लीट गाइड दिखाएंगे।